हाय गाइस। तो कैसे हो तुम लोग? मतलब हेलो दोस्तों। आज है दशहरे का सप्तमी। अब मतलब पूजा सब जगह स्टार्ट हो गई है, आवाज़ भी आ रही होगी बैकग्राउंड में। तो मैं आया हूँ अपने बाइक के साथ यहाँ पे कुछ वीडियोस बनाने फॉर इंस्टाग्राम्स रील्स। ठीक है, तो मैंने वीडियो तो शूट कर लिया है, बट अभी भी इस गाड़ी में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है जो पहले भी थी। मतलब इनफैक्ट ये नई गाड़ी होने के साथ ही इसका इंजन खुल गया, तो सबसे बड़ी बात है ना ये इस गाड़ी की। तो थोड़ा सा इसका डवाडोल हुआ है, मतलब अच्छा रिस्पॉन्स, मतलब इंजन से थोड़ी आवाज़ें आ रही हैं। तो उसको मैं किसी मैकेनिक के पास जाके दिखाऊंगा। ठीक है, ऐसे बाहर से तो ठीक ठाक लग रहा है ना? बाहर से तो गुड लुकिंग लग रहा है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अभी चैन भी देख सकते हो, ये भी क्या हो चुका है, काला हो चुका है। और इंजन से जो है आवाज़ें आ रही हैं कुछ कुछ, तो उसको मैं ठीक करा दूंगा। और भाई गुड लुक है ना, देख सकते हो, अच्छी लग रही है। मॉडिफाइड जो कराया हुआ है, मतलब जिसने ले गया तो उसने कराया, वो तो अभी फ़िलहाल जेल में है। तो मैं संतुष्ट हूँ कि वो जेल में है, मतलब फ्री नहीं घूम रहा है। क्योंकि आज की पुलिस जो है ना वो क्या करती है, पैसे लेके छोड़ देती है। तो अच्छी बात है। मतलब मैं तो उसे, बहुत लोगों ने बोला कि उसे पीटा तुमने क्यों नहीं, तो अरे मेरे हाथ में भी तो वो नहीं आया ना। मैं उसे पीटता तो नहीं, क्योंकि उससे भी तो किसी और ने ही बाइक बेची होगी ना, गलती तो उसकी भी नहीं है, लेकिन गलती उसकी है। हो सकता है वो कुछ और हो, स्माइकर हो, जिसकी वजह से जो है इतना प्रॉब्लम हुआ हो। ठीक है, प्रोजेक्टर लाइटेड गंदा था, उसको मैंने अभी क्लीन कर दिया है। तो देखते हैं इसको क्या किया जाए और कितने बेहतरीन, मतलब अच्छे तरीके से इसको हम सर्विस देंगे ताकि ये सही रहे। फिर इसको अच्छे से ख्याल रखेंगे भैया। गलती तो मेरी ही थी, चलो वापस आ गई है तो सबसे खुशी, तो सबसे ज़्यादा खुशी तो मेरे को ही होगी ना, क्योंकि मेरी गलती की वजह से किया था ये। तो चलो, अब हमेशा मिलते रहेंगे हम अपने इस बाइक के साथ। तो इसका इंडिकेटर, मतलब ये देखो यहाँ पे स्टार्ट भी हो रहा है अच्छे तरीके से, हाई क्रिस्ट लिख कर आता है। तो सब चीज़ प्रॉपर है, बट थोड़ा सा इंजन से साउंड आ रहा है, तो उसको मैं चेक करा के ठीक करा दूँगा। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।